वीडियो आगे बढ़ने से पहले आप मेरा चैनल पर नया आते ये लाल बटन में उसको सब्सक्राइब कर दीजिए। राइट साइड में एक बेल बटन उसको भी दबा दीजिए ताकि जितना वीडियो मैं छोड़ूंगा सबसे पहले तुरंत आपको मिल जाए। हेलो दोस्तों, रिपेयरिंग इलेक्ट्रिशियन चैनल पर आप लोगों को फिर से स्वागत है। दोस्तों देखिए यहाँ पे मोटर रखा हुआ है उसका हाउस में। उस हाउस पे जो इसका अंदर पानी था, ये घर का अंदर एक छोटा घर है, मोटर के लिए बनाया था। वो लोग हर घर में एक मोटर है दोस्तों, सब घर में एक मोटर होता है, लेकिन वो लोग हम लोग ध्यान नहीं देते। पानी आके पूरा अंदर हो गया, उसके बाद ये ख़राब हो गया था। मैं उसको रिपेयर करके किया दोस्तों। यार कि ये खुला हुआ है इस मोटर का, देखा इस अंदर में कोयल का अंदर में पानी पूरा है, इसमें भी पानी है। कैसा हो गया, पानी पूरा अंदर हो गया था। और ये तो आपका वो उसका अंदर पूरा पानी हो गया था। कोयल का अंदर में ये मोटर पानी के अंदर ही था। मैं उससे निकाला, पहले पानी को फेंका, बाद में मोटर को मैं निकाल के क्या किया, उसको पूरा ओपन किया। ओपन करके मैं उसको एक दिन पूरा धूप में सुखाया। उसका बाद मैं धूप में अच्छी तरह सुखा के उसको अच्छा तरह सुखाया। देखा दोस्तों इस यहाँ पर कितनी पानी हुआ है इसका कोयल का अंदर। मैंने उसको ये 1 HP का मोटर है और वो अच्छा मोटर है, बहुत अच्छा क्वालिटी का। मैं सुखा के बाद में उसको फिर से मैं लगाया। फिर से दोस्तों यहाँ पर मैं देखिए आप लोग यहाँ पर मैं लगा दिया, लगा के मैं उसको ऑन किया। उसके बाद मेरा मोटर हो गया और उसके बाद मेरा मोटर जो है हो गया। उसके बाद मैंने फिर चेक किया, मेरा चालू स्टार्ट किया, उसके बाद स्टार्ट हो गया मेरा मोटर। स्टार्ट हो गया, उसके बाद मैंने उसको पूरी तरह लगा दिया। उसका आगे जो पंप होता है पंप भी लगा दिया, और मैं या अंदर से दो अच्छी तरह टाइट भी कर दिया। टाइट अच्छी तरह नहीं करेंगे तो बाद में वह ऊपर से लीक होगा, पानी बाहर आ जाएगा, इसलिए मैं अच्छी तरह उसको टाइट कर दिया। तो देखिए हर घर में होता है, ध्यान से करने का। यह देखिए मैं वहाँ से अंदर से 2 केबल लेगा, अगर 2 केबल में वहाँ एक कोई भी केबल में 2 केबल लगाएंगे तो मेरा मोटर स्विच करिए वो चलेगा। अभी देखिए यहाँ से मैं अच्छी तरह से लगा दिया, उस तरफ भी लगा दिया, इस तरफ भी लगा दिया। ये 1 HP का मोटर है, बहुत अच्छा क्वालिटी का मोटर है, लेकिन वो पानी के अंदर तक ख़राब नहीं हुआ, कोयल अच्छा रहा, इसलिए मैं सफाई करके फिर बना दिया। अभी इसका देखो, इसको सफाई किया, हम का अंदर बहुत मैला था, उसका अंदर से दिखाई दे रहा है, उसको सफाई किया। उसके बाद में ये घर का जो अंदर था उसमें फिर मैं लगा दिया, लगा के मैंने मोटर को फिर से ऑन किया। ऑन करने के बाद ये मेरा मोटर ये जो मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों, यहाँ से आगे का पंखा घूम रहा है। ये किस तरीके से मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि मेरा मोटर चलने नहीं कि मेरा आगे घूम रहा है, मेरा मोटर सही नहीं है। इसको देखिए हर घर पे ऐसा होता है। प्लीज़ मेरा वीडियो को देख के पूरा बोलिए, यहाँ देखिए दोस्तों मैं यहाँ से ऑन किया, इसलिए पानी आ गया। मेरा वीडियो देख के पूरा भी अच्छा लगा, प्लीज़ लाइक करें,